मित्रों, माँ गणपति जी को प्रणाम, माँ पराजगदम्बा भवानी को प्रणाम। आइए, कामला चिकित्सा भगवान शिव द्वारा माता पार्वती को बताया गया है। तुरई के द्वारा औषधि करने पर पीत कामला रोग नाश को प्राप्त होता है, अथवा चोटेले को पीसकर उसका नस्य लेने से दुष्ट श्लेष्मा निकल जाता है और कामला रोग आराम हो जाता है। मित्रों, गौरी कांचलिका तंत्र विवरणीय चिकित्सा। काले तिल, सरसों और काला जीरी बराबर पीसकर शरीर में मर्दन करने से विवरणी का नाश होता है। काश चिकित्सा। आंवला, हरड़ बहेड़ा, सौंफ, पीपल और काली मिर्च का चूर्ण बराबर लेकर शहद के साथ मिलाकर चाटे तो खांसी का नाश होता है। सुगंध बाला की जड़ और पत्ते घी के साथ पकाकर 3 दिन तक खाने से भी दम और खांसी में आराम होता है। मित्रों, ये बहुत ही अच्छी चिकित्सा बता रखी है। देखिए, गौरी कांचलिका तंत्र बहुत ही उत्तम औषधियों का वर्णन किया भगवान शिव ने माता पार्वती के पूछने पर। मित्रों, पीपल चूर्ण, देवदारू चूर्ण और सौंठ का चूर्ण, इन सबको बराबर लेकर गर्म पानी के साथ पीवे तो ऊर्ध्व श्वास को आराम होता है। ऊर्ध्व यानी उठने वाला श्वास, बार बार उठ रहा है रोगी के श्वास लेने में तकलीफ हो रही है, आदि रोगों का शमन होता है। मित्रों, हम हमारे शिव दास जी के नुस्खे चैनल पर आपको ऐसी नई नई जानकारियाँ देते रहते हैं। हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती हो, लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मित्रों, आपका एक सब्सक्राइब हमारे चैनल को नई दिशा देता है। हरि ओम, हरि ओम।